हाय गाइस, वेलकम बैक टू व्लॉग ऑफ फिश चैनल। आज की वीडियो में मैं मॉलीफिश के बेबीज को शिफ्ट करने वाला हूँ बिग वाले मॉलीफिश की टैंक में। मैं आपको मॉलीफिश की ग्रोथ दिखाता हूँ गाइस। ये मॉलीफिश का बेबी 1 मंथ का है। दो इसकी ग्रोथ अच्छी से हुई है। मैं जल्दी से एक बाउल ले लूँगा और उसमें इसी वाले टैंक का वाटर ले लूँगा और उसमें सारे मॉलीफिश के बेबीज कैच करके दिखाऊँगा। मैंने सारे मॉलीफिश के बेबीज को कैच कर लिया। मैं रिलीज करूंगा। लो गाइस, मैंने अब रिलीज कर रहा हूँ मॉलीफिश के बेबीज और मैं रिलीज करके इसमें फीडिंग दे दूंगा। जो गाइस, अब मैं फीडिंग दे रहा हूँ।